क्या आपने कभी स्पेस की आवाज सुनी है? नासा ने एक बार कुछ ऐसा रिकॉर्ड किया जो अब तक समझा नहीं गया। 2005 में नासा का कैसिनी स्पेसक्राफ्ट जैब सैटर्न के पास गया। उसने एनसेलेडस के नीचे से वियर्ड सिग्नल्स और स्ट्रेंज साउंड्स रिकॉर्ड किए। ये साउंड्स तो किसी एलियन सिविलाइजेशन के या प्लैनेट के अंदर छुपी एक ओशियानिक वर्ल्ड की पुकार? कोई नहीं जानता। कैसिनी स्पेसक्राफ्ट के बारे में पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करें।